नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। स्वागत है आप सबका डिफेंस टू कोड पे। और इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ अपडेट के बारे में। और सबसे पहले अपडेट में बात कर लेंगे, जैसा कि हमने कल ही पोस्ट किया था कम्युनिटी सेक्शन में कि हो सकता है कि आज नेवल एलसीए तेजस का जो मेडन डेक लैंडिंग है वो कंडक्ट की जाए। और ऐसा ही कुछ देखने को मिला है। आज सुबह तकरीबन 10 AM के अराउंड HAL द्वारा बनाया गया नेवल एलसीए तेजस के प्रोटोटाइप NP2 ने INS विक्रमादित्य पर लैंड करके एक हिस्ट्री लिख दी है। और ये करने के बाद भारत छठी ऐसी कंट्री बन चुका है जिसने किसी भी कैरियर बेस्ड फाइटर को डिजाइन और फैब्रिकेट करके टेस्ट किया है। और इससे पहले ये कैपेबिलिटी यूके, यूएस, रशिया, फ्रांस और चाइना के पास थी। और अब इस लिस्ट को भारत ने भी ज्वाइन कर लिया है। और इस टेस्ट के दौरान जो पायलट्स की टीम थी वो काफ़ी एक्सपीरियंस थी और उनको लीड कर रहे थे कमोडोर जयदीप मौलंकर, जो कि चीफ टेस्ट पायलट हैं नेशनल फ्लाइट टेस्ट सेंटर में। जैसा कि हम इस बारे में बात कर चुके हैं कि नेवल एलसीए तेजस को इससे पहले जो शोर बेस्ड टेस्ट फैसिलिटी है वहाँ पे तकरीबन 30 बार अरेस्टेड लैंडिंग कराई जा चुकी है। और तकरीबन 50 के अराउंड जो स्की जंप है वो कराया जा चुका है। और उसके बाद ही इसको आज पहली बार INS विक्रमादित्य पे लैंड कराया गया है। और ये लैंडिंग तब कराई गई है जब INS विक्रमादित्य कारवर से गोवा की तरफ बढ़ रहा था और उसी दरमियान ये लैंडिंग कराई गई है। जैसा कि आप लोग को पता ही होगा कि INS विक्रमादित्य चाइना पाकिस्तान नेवी के बीच में हो रहा है। एक्सरसाइज को देखते हुए भी अरेबियन सी में डिप्लॉय किया जा रहा है। तो इस तरह की सक्सेसफुल लैंडिंग भारत में नेवल एविएशन के लिहाज से एक बड़े माइलस्टोन के रूप में देखा जा रहा है। इस कृत को अचीव करने के लिए जितना अप्रिशिएट आप पायलट को कर पाओगे वो कम ही होगा, क्योंकि आपको अपने जेट को तकरीबन 95 मीटर के अंदर ही रोकना होता है। और INS विक्रमादित्य पे 3 वायर सिस्टम दिए गए हैं, जबकि INS हंसा पे ये 2 वायर सिस्टम है। लेकिन फिर भी टेस्ट के दौरान जो अप्रोच स्पीड थी NLCA की वो 240 kmph के अराउंड थी। और उसके बाद ऐसी खबरें आई थी कि INS विक्रमादित्य पे लैंड करने के लिए हो सकता है कि सॉफ्टवेयर में जो मोड्स है उसको अपग्रेड करके ये लैंडिंग विक्रमादित्य पे कराई जाएगी। इसी बारे में ट्वीट करते हुए फॉर्मर नेवी चीफ एडमिरल अरुण प्रकाश ने ऐसा ट्वीट किया है कि तकरीबन 25 साल का जो ड्रीम था हमारा वो अब एक रियलिटी हो चुका है। और इसके लिए उन्होंने जो भी पायलट्स हैं, स्पेशली कमोडोर मौलंकर, उनके साथ साथ पूरे ADA की टीम को कॉन्ग्रेचुलेट भी किया है। तो यहाँ पे अगर आप बात करते हो कि NLCA की इंपॉर्टेंस क्या है INS विक्रमादित्य पर लैंड करने का, तो इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए भी है कि भारत को ये अपने ही डेक बेस्ड फाइटर को डिजाइन और डेवलप करने के लिहाज से कॉन्फिडेंस देगा। और इससे आए हुए जो आपको डेटा है, जो इन्फॉर्मेशन है, उनका इस्तेमाल करके जो TADBF है, ट्विन इंजन डेक बेस्ड फाइटर, उसमें उन इन्फॉर्मेशन को इस्तेमाल किया जाएगा। और ये भी बताया जा रहा है कि MK1A का एक लिमिटेड नंबर जो शोर बेस्ड टेस्ट फैसिलिटी है वहाँ से ऑपरेट होगा। और शुरू में जो आपके विक्रांत होंगे, INS विक्रांत, जो कि 2022 से ऑपरेशन होना है कम्प्लीटली, तो उस पे आपको शुरू में जो NLCA है वो ऑपरेशनल दिखेगा, जो कि डेटा इकट्ठा कर रहा होगा TADBF के लिए। तो इस नेवल एलसीए लैंडिंग के दौरान INS विक्रमादित्य पे नेवी तेजस ने जो 3rd वायर है उसको पकड़ के लैंडिंग परफॉर्म की है। तो जैसा कि इस बारे में मैं बात कर चुका हूँ कि जो हमारा INS विक्रमादित्य है इस पे 3 वायर सिस्टम है। और इन तीनों में से आपको कोई एक वायर पकड़ना होता है अपने आप को डिसेलेरेट करने के लिए। और अमूमन जो आपका पहला वायर होता है उसको पकड़ना काफ़ी रिस्की होता है। स्पेशली यहाँ पे इस केस में अगर आप देखते हो तो आप पहली बार अरेस्टेड लैंडिंग करने जा रहे थे, क्योंकि उसको पकड़ने के लिए आप लो एयर स्पीड को बहुत पहले ही फेस करने लग जाते हो। तो पहले वायर को पकड़ने में काफ़ी रिस्क इन्वॉल्व होता है। तो आमतौर पे जो आपका मिडल वायर है उसको पकड़ा जाता है लैंडिंग के लिए। लेकिन यहाँ पे नेवल एलसीए तेजस ने 3rd वायर को पकड़ा है, क्योंकि इन तीनों में से कोई भी वायर अगर आप पकड़ नहीं पाते तो आपको तुरंत टेक ऑफ के लिए प्रिपेयर होना पड़ता है। मतलब ये है कि जब वायर पकड़ते हो तो आप पूरे फुल थ्रस्ट से उस वायर को पकड़ने की कोशिश करते हो। अगर वो पकड़ में आ गया तो ठीक है, अगर नहीं पकड़ में आया तो आप तुरंत ही टेक ऑफ कर जाओगे। और यहाँ पे जो पायलट हैं मौलंकर सर, उनकी भी दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि INS विक्रमादित्य से इससे पहले टेक ऑफ नहीं हुआ है। और उसके बाद भी अगर वायर पकड़ में आया या नहीं आया तो आप टेक ऑफ कर भी पाओगे या नहीं, तो इसका भी कुछ पता आपको नहीं है, श्योरिटी नहीं है। फिर भी इस लैंडिंग को बखूबी पूरा करना, उसका जो श्रेय है वो जो हमारे पायलट है उनको जाता है। अब इस टेस्ट के बारे में और भी बात कर लेते हैं। जैसे कि आज के टेस्ट में 3rd वायर को पकड़ा गया है, जबकि टारगेट 2nd वायर था। वहीं पे इस टेस्ट के दौरान जो फ्यूल कैपेसिटी थी वो 100% थी। और यहाँ पे इसकी जो फ्यूल कैपेसिटी है उसको लोड करके लैंडिंग कराई जा रही थी कि अगर वायर मिस हो जाता है तो ये दोबारा जो गोवा फैसिलिटी है वहाँ जा सके। और आज के टेस्ट को कंडक्ट करने के लिए बहुत सारी प्रिपरेशन की गई थी। और वहीं पे इस तरह के तकरीबन 20 और टेस्ट प्लान्ड है आने वाले दिनों में। और जो INS विक्रमादित्य से स्की जंप टेक ऑफ प्लान्ड है वो कल होगा। इस लैंडिंग के दौरान जो विंड की स्पीड थी, यानी कि ओवर द डेक विंड स्पीड, वो 42 kmph की थी, जबकि जो अप्रोच स्पीड थी, यानी कि लैंडिंग करते वक्त जो एयरक्राफ्ट की स्पीड थी, तेज की स्पीड थी, वो 237 के अराउंड थी, जो कि एक सेफ लाइन है उसके नीचे था। इस लैंडिंग के दौरान किसी भी प्रकार की कोई भी मिसाइल इस पे माउंट नहीं की गई थी। और ये जितने भी मल्टीपल टेस्ट कंडक्ट किए जाएंगे, यानी कि मल्टीपल सॉर्टीज होंगी, उनसे जो डेटा आएंगे उनको कलेक्ट किया जाएगा एक एक्सपीरियंस के रूप में। तो आपको इस जेट का जो स्की जंप है वो कल देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं अगले अपडेट की, जो कि नेवी के नेवल यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स को लेके है। और इस तरह के तकरीबन 111 हेलीकॉप्टर बनाए जाने हैं, जो कि स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के रूप में
जो भारत की प्राइवेट कंपनियां हैं उनके साथ फॉरेन कंपनियां मिलकर बनाने वाली हैं और ये टेंडर भी अपने फुल पेस पे है। लेकिन इसी बीच में इस कंपटीशन में एंटर करने के लिए HAL ने एक एप्लीकेशन दिया था, रिटन एप्लीकेशन, कि उनको भी कंसिडर किया जाए इस कंपटीशन के लिए। लेकिन यहाँ पे ऐसी खबर निकल के आ रही है कि HAL को इस कंपटीशन से साफ साफ मना कर दिया गया है। टेंडर के डॉक्यूमेंट में साफ साफ लिखा है कि सिर्फ प्राइवेट कंपनियां ही पार्टिसिपेट कर सकती हैं और उनमें से भी 4 कंपनियां शॉर्टलिस्ट की गई हैं नेवी के थ्रू। वो है टाटा, महिंद्रा, अडानी और भारत फोर्ज। और ये कंपनियां कुछ फॉरेन वेंडर के साथ मिलके ये नेवी के लिए यूटिलिटी हेलीकॉप्टर बनाने वाले हैं। और जो फॉरेन कंपनियां हैं वो है एयरबस, सिकोर्स्की और कमोर। तो इनके साथ मिलके जो हमारे प्राइवेट कंपनियां हैं वो 111 नेवल यूटिलिटी हेलीकॉप्टर बनाने वाले हैं। और वहीं पे HAL को लेकर ऐसा बताया जा रहा है कि HAL को जो 83 तेजस Mk1A है उसकी जो डील है वो डिफेंस एक्सपो के दौरान दे दी जाएगी, यानी कि वो डील उस दौरान साइन की जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।